जैसे मैं अभी अपने दूसरे फोन से यहाँ पे कोई मैसेज को सेंड करता हूँ अपने इस फोन के व्हाट्सएप के ऊपर, तो यहाँ पे मेरा मैसेज सेंड हो चुका है और साथ साथ इस फोन के अंदर वो मैसेज रिसीव भी हो चुका है। लेकिन आप यहाँ देख पाओगे कि यहाँ पे मुझे कहीं भी शो नहीं हुआ है कि मुझे मेरे व्हाट्सएप के ऊपर कोई मैसेज आया है, ना ही मुझे उसका पता लगा है। जबकि यहाँ पे मैं अगर नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करूंगा तो यहाँ पे आप देखते हैं यहाँ पे मेरा मैसेज शो हो रहा है जो मैं दूसरे फोन से अभी अभी सेंड करा है। वहीं अगर व्हाट्सएप को ओपन करूं तो यहाँ पे वो मैसेज शो हो रहा है जो मैं दूसरे फोन से अभी अभी सेंड करा है। लेकिन मुझे इसका बिल्कुल भी पता नहीं लगा है कि मेरे व्हाट्सएप के ऊपर कोई भी मैसेज आया है, कोई मैसेज रिसीव हुआ है। तो अगर आपके व्हाट्सएप के ऊपर भी यही प्रॉब्लम आ रही है, जब भी कोई भी आपको व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज सेंड करता है तो आपको पता ही नहीं लगता है कि किसी ने आपको मैसेज सेंड करा है, जब तक आप अपने व्हाट्सएप को ओपन नहीं कर लेते या फिर नोटिफिकेशन पैनल को नीचे नहीं कर लेते, और आप इस प्रॉब्लम को सोल्व करना चाहते हो, तो आज मैं आपको वही बताऊंगा कि आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कैसे कर सकते हो, जिससे आपको पता लग जाए जब भी आपको आपके व्हाट्सएप के ऊपर कोई मैसेज सेंड करे। उसके लिए सबसे पहले तो आप अपने व्हाट्सएप के ऐप को यहां से ओपन कर लीजिए। फिर आपको देखिए ऊपर कोने में थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, आप फिर सिंपली उसके ऊपर यहां पे क्लिक करिए। फिर आपको देखिए यहां पे नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आप सिंपली उसको भी यहां पे क्लिक करके ओपन कर लीजिए। फिर आपको देखिए यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। अब आप सिंपली यहाँ पे हल्का सा स्क्रॉल डाउन करिए और आपको देखिए यहाँ पे कहीं पे नोटिफिकेशंस का ऑप्शन शो हो रहा होगा, आपने सिंपली उसको भी यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लेना है। फिर आपको देखिए यहाँ पे मैसेज के अंदर लास्ट सेकंड नंबर पे ये ऑप्शन मिलेगा यूज हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशंस। अगर यहाँ पे टर्न ऑफ हुआ तो आप सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके टर्न ऑन कर देना है। और इसको ऑन करने के बाद फिर आपको देखिए ऊपर कोने में थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, आपने फिर सिंपली उसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, आपने सिंपली उसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करके रीसेट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने यहाँ पे फिर कुछ नहीं करना है, फिर आप सिंपली यहाँ से बैक आ जाइए और कंप्लीटली यहाँ से बैक आ जाइए। उसके बाद वैसे तो आपके व्हाट्सएप के ऊपर से वो प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी, लेकिन अगर किसी भी रीजन की वजह से फिर भी वो प्रॉब्लम सोल्व नहीं हुई तो आप फिर सिंपली क्या करिएगा, आप सिंपली फिर यहाँ से बैक आइएगा और अपने व्हाट्सएप को बंद कर दीजिएगा। फिर आप सिंपली अपने व्हाट्सएप के ऐप के ऊपर ऐसे टच करिए और होल्ड करिए। फिर आपको देखिए यहाँ पे ऊपर ये आई से का आइकन शो हो रहा होगा, आपने फिर सिंपली उसके ऊपर भी यहाँ पे क्लिक कर देना है। फिर आपके फोन की सेटिंग्स आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाएगी और आपको देखिए यहाँ पे कहीं पे ये नोटिफिकेशंस का भी ऑप्शन शो हो रहा होगा, आपने सिंपली उसको भी यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लेना है। फिर आपको देखिए यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे अलाउ नोटिफिकेशंस का ऑप्शन मिलेगा, तो अगर यहाँ पे ये ऑफ हुआ तो आप सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके ऑन कर देना है। फिर आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पे साइलेंट नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, अगर यहाँ पे ये ऑप्शन ऑन हुआ तो आप सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके ऑफ कर देना है। फिर आपको देखिए यहाँ पे ये रिमाइंडर मोड के अंदर काफी सारे ऑप्शन शो हो रहे होंगे, तो आप सिंपली इन सारे ऑप्शन को चेक मार्क करके मतलब क्लिक करके चेक मार्क कर देना है, मतलब कि आपने लॉक स्क्रीन, बैजेस और पॉपअप को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद फिर आपने दोबारा से यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको देखिए यहाँ पे कहीं पे ये ग्रुप नोटिफिकेशंस का ऑप्शन मिलेगा, आपने सिंपली इसको भी यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लेना है। फिर आपको देखिए यहाँ पे सेकंड नंबर पे साइलेंट नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, अगर यहाँ पे ये ऑन हुआ आपने सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके ऑफ कर देना है। फिर आपको यहाँ पे ये पॉपअप वाला ऑप्शन भी शो रहा होगा, अगर यहाँ पे ऑप्शन ऑफ हुआ आपने सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके ऑन कर देना है और वाइब्रेशन वाले ऑप्शन को भी यहाँ पे ऑन ही रहने देना है। फिर आपने सिंपली यहाँ से बैक आना है। फिर आपको देखिए यहाँ पे कहीं पे ये मैसेज नोटिफिकेशन का ऑप्शन शो रहा होगा, आपने सिंपली उसको भी यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लेना है और इसके अंदर से भी आपने इस साइलेंट नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन को ऑफ कर देना है और पॉपअप वाले ऑप्शन को ऑन कर देना है और वाइब्रेशन वाले ऑप्शन को मतलब कि वाइब्रेट वाले ऑप्शन को भी ऑन कर देना है। फिर आपने सिंपली यहां से बैक आ जाना है और कंप्लीटली यहां से बैक आ जाना है। अब जैसे ही कोई बंदा आपको आपके व्हाट्सएप के ऊपर कोई मैसेज सेंड करेगा तो फिर आपको वो मैसेज सामने भी शो होगा और आपको पता भी लग जाएगा कि किसी ने आपको आपके व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज सेंड कर रखा है, उसका नाम भी शो होगा मतलब। तो दोस्तों कुछ इस तरीके हैं जो हैं आप अपने व्हाट्सएप के ऊपर नोटिफिकेशन वाली प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हो, अगर आपको भी पता नहीं लग रहा है जब भी आपके व्हाट्सएप के ऊपर कोई मैसेज आता है तो बस फिर आज की इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड बाय बाय।